नमस्कार अपन पहा युवा शक्ति न्यूज आवाज अपने का सरकार हिंदुत्ववादी सरकार होने के बाद में मुसलमानों को न्याय और इंसाफ देने में कई भी शिंदे सरकार आदरणीय मुख्यमंत्री एक जी शिंदे साहब देवेंद्र जी अजीत दादा कहीं कम नहीं है मैंने तो आपको इतना बताया कि निजाम सरकार जब थी जब कितना बजट आता था ये संभाजीनगर औरंगाबाद को ये महाराष्ट्र को वो भी चेक करो और आप कितना मिलता है ये चेक करो अगर हम उसमें कम पड़े होंगे हमारा हिंदुत्ववादी सरकार कम पड़ा होगा तो मैं कोई भी गुना कोई भी गलती स्वीकारने को तैयार है लेकिन उन्होंने अच्छा काम करे उनका ये कहा रहा काम हमारा रिजर्वेशन का रिजर्वेशन तिरंगे पाटिल साहब ने डिमांड की मैंने उनका स्वागत किया सत्कार किया सम्मान किया अभिनंदन किया और उनके सगात उनके समाज को भी न्याय मिल रहा ओबीसी को भी, भी मिल रहा लेकिन उन समाज के सगात मुसलमान ऐसी है मैं ये बता रहा हूँ जगहों पर उनकी माली आजादी उनकी आर्थिक परिस्थिति उनकी नौकरी वो गंभीर है मैं जा, वो काम का है वो जात का है, का है नहीं बोल रहा लेकिन सच्चाई तो ये भी है आप भी जाके देखो बस्तियों में कितनी परेशानी है आप भी जाके देखो उनकी पढ़ाई में कितनी दुश्मारियाँ तो ये सब चीज उनको हम अपने लाइन पे लाने के लिए महाराष्ट्र सरकार का माइनॉरिटी डिपार्टमेंट ये सोच रहा है कि जो बच्चे एजुकेशन नहीं करते उनका एजुकेशन मिल रहा अभी जो स्पर्धा परीक्षा में जाना है तो उतना उतना टाइलेंट होकर आना पड़ेगा इसके लिए हम एक बच्चे पे 40 लाख रूपए खर्चा कर रहे हैं वो 40 लाख महाराष्ट्र सरकार खर्चा करेगा बच्चा उधर से टॉप पर बन के आएगा और अच्छा धंधा करेगा तो मार, मार्टी का जीआर आर कम है ये तो ये तो सुन लो पे पूरा दो दो बीच में लाते फिर ये भी नहीं होता वो भी नहीं होता तो ये ये मेरी बात सुनो ये पहली बार सरकार ने ये फैसला किया मुस्लिम एजुकेशन के अंदर उनको रिजर्वेशन मिलना चाहिए अच्छे टॉप के स्कूलों में कॉलेजों में उनको एडमिशन मिलना चाहिए उसके तरफ से महाराष्ट्र सरकार मुझे लगता है कि जल्द से जल्द एक ऐसा जी आर निकालेगा कि वहाँ उनको पढ़ाई के ये जो मुख्य प्रवाह में उसमें उनको लाना पड़ेगा और वो लाने की हम कोशिश कर रहे हैं रहा सवाल मार्टी का तो मैंने बोला कि मार्टी का कैबिनेट में यहाँ से जब गया आयुक्तालय का उद्घाटन करके वहाँ गया हमारी मैडम से बनाया अब हमारे पास सेक्रेटरी के पास बैठ के दोनों डीसीएम और सीएम सबकी सही होगी और कैबिनेट में आएगा उसको भी काफी दे दूंगा हर कैबिनेट में हम कुछ ना कुछ माइनॉरिटी के लिए करते हैं और माइनॉरिटी एक मुसलमान ही नहीं है माइनॉरिटी के अंदर जू है जैन है पंजाबी है बौद्ध है ऐसे सात अलग अलग चू लेके तो तो ये आयुक्तालय में क्या काम होने वाले है अभी जो चालू हुआ तो आयुक्तालय का मतलब अभी भी समझा नहीं तुम पत्रकार हो गया तो नहीं नहीं हमको मालूम है जनता के लिए बोलो तो जनता का तर... ही काम सुनो यहाँ जो है, है। माइनोरिटी डिपार्टमेंट का वर्क बोर्ड का कंट्रोल वहां रहेगा उनका वरिष्ठ बोल के वहाँ जो है आज मौलाना आजाद फाइनेंस कॉर्पोरेशन उनका कंट्रोल वहाँ रहेगा आज जो माइनोरिटी डिपार्टमेंट के पैसा खर्च होता है हुआ क्या नहीं हुआ उसका कंट्रोल वहां रहेगा उसके बाद हमारे जो छोटे छोटे यूनिट चलते हैं, वो मदरसा हमारा एक मदरसा बोर्ड को भी हम दो लाख के बजाय अभी दस लाख रुपए कर दिए दस लाख उनको देंगे तो वो सही गया कि नहीं गया वो जिस चीज के लिए दिया गया उसका कंट्रोल है कि नहीं है और आयुक्तालय यहाँ नहीं है ये आयुक्तालय का नीचे हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर ऑफिस रहेगा वो उससे कनेक्ट रहेगा छियासी पद मैंने मंजूर किया छियासी छियासी तो छियासी पद उनके रहेंगे और वो यहाँ आसानी से काम करेंगे ताकि वक्त बोर्ड के अंदर कभी अगर मस्जिद का इनाम है दरगाह का इनाम है वर्क बोर्ड की प्रॉपर्टी को कोई अलग से मिलने वाले लगा रहा उसको वहाँ लेना पड़ेगा उसको कंट्रोल करना पड़ेगा महाराष्ट्र सरकार ने और एक ऑर्डर है मैं तो देवेंद्र जी दो हजार सोलह का जीआर बताया मैं नया कुछ नहीं बताया 2016 में देवेंद्र जी ने एक जी आर कार्य थे जितनी भी वक प्रॉपर्टी किसी भी व्यक्ति के नाम पे खासदार आमदार मंत्री उद्योगपति या लीडर या पुढ़ारी कोई भी जानता होगा उसका उसको राउंड मारना और वहाँ वक बोर्ड का नाम लिखना ये अंबानी की प्रॉपर्टी हाथ में लेंगे सब वक बोर्ड अंबानी की सबकी बात कर रहा का त्यांचा तो अजेंडा आहे मुसलमानांना आरक्षण द्यायचं नाही मी तुम्हाला विरुद्ध कसं लढणार तुम्ही अजेंडा तो आहे ना हो साहे तुम्ही बोलता तुमचा महत्वाच्या प्रश्नाला उत्तर हे मुस्लिम आरक्षण मुस्लिम आरक्षण मिलेगा कुटुंब पत्रकार बांधवाला माझी हात जोडून विनंती आहे आपण मी सर्व प्रश्न तुमचा एकही प्रश्न जोपर्यंत शेवट समजत नाही माझा कुठेही तुम्ही काही लावणार तेल नमक मिरची लावून कुठे मार्केट करायची तेही करून घ्या पण मी सत्य बोलणारा माणूस आहे मी आताही सांगतो जबाबदारीने आम्ही मुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री समाजाच्या उच्च न्यायालयाचा जो निर्णय झाला होता तोही बाबतीत कळवलं आणि त्याच्यावर मी त्यांनी निर्णय देताना मी अजून एक शब्द बोललो आताही बोलतो तुमच्या समोर ज्या वेळेस निजाम सरकार होती त्यावेळेस आम्हाला इतका निधी नाही मिळाला जितका निधी शिंदे सरकारनी देवेंद्रजी आम्हाला आधी दादा दिला याचाही तुलनात्मक आपण अभ्यास करा ना राज्याला ज्यावेळेस मुस्लिम समाजाला न्याय देताना हे सरकार हिंदुत्ववादी हिंदुत आहे मी त्याला मानतो एक हिंदुत्ववादी आहे त्याच्यामध्ये कोणाला बोलायला शंका नाही परंतु त्यांनी आमच्या समाजावर मी अन्याय केला नाही याच्यासाठी मी त्यांचा अभिनंदनाचा ठराव तिथे बी घेतला आणि काणी घ्यायला पाहिजे ज्या सरकारने आम्हाला मदत केली एखादा विशेष नेता आमचा समाजाची मागणी करत असेल तर मी त्याचं अभिनंदन करणं हे चूक नाही आहे कई बीजे खड़खड़ गुरू लग लें खड़पूछ उत्तर दी नहीं मुस्लिम आरक्षण सर आपके सत्ता में मुस्लिम आरक्षण का निर्णय हुआ क्या आपके सत्ता में आपकी सत्ता जब तक है अभी सौ दिन में निर्णय हो सकता क्या निर्णय अपेक्षा रखना पत्थर उछालना पड़ता है आसमान को छेद होगा उसकी परवाह नहीं करते है हम लेकिन हमने जो मांगनी करे वो मांगनी हमारी है और वो होगी और उसको आगे न्याय मिलेगा ये हमारी अपेक्षा है मैं जो समाज में है हर समाज को अपने अपने समाज का स्वाभिमान रहता है लेकिन उसके संगाद संगाद बाकी के समाज का भी सम्मान करना पड़ता है और वो सम्मान के संगात करने की हमारी अपेक्षा है मैंने वहाँ बताया आपको कि एक नंबर का हिंदू भाई हमारा बड़ा भाई है उसके बाद में दलित भाई दो नंबर पे आदिवासी भाई तीन नंबर पे हम चौथे नंबर पे नहीं हालात तो खराब है ना मुसलमानों के और वो न्याय के बारे में मांग रहे हैं हम सरकार हालात तो खराब है ना सब मुसलमानों के मुस्लिम आरक्षण प्रिशाद प्रिशाद एक लक्षात घ्या मी सन्माननीय मुख्यमंत्री महोदयाला दोनदा या विषयावर बोललो आणि मुस्लिम समाजाच्या ज्या भावना होत्या ते नॅशनल <laughs> लेवलवर आज जे मुस्लिम समाजाचा विरोधी मतदान पडला तो काही सिल्लोड मध्ये किंवा औरंगाबाद संभाजीनगर मध्ये नाही देशभरमध्ये अनेक मतदारसंघाचा तुमच्याकडे रेकॉर्ड आहे माझ्यापेक्षा जास्त तिथे पडलेला आहे त्याला काही एकट्याला परंतु एक समाजाला न्याय मागण्याचा अधिकार आहे आणि मी तो माझ्या पद्धतीने त्या कॅबिनेटमध्ये प्रत्येक वेळेस जे मला बोलायचं आहे ते मी बोलतो मुख्यमंत्री मोधायला बोलतो उपमुख्यमंत्री मोदा बोलतो तीस कोटी रुपयाचे पाचशे कोटी असेच झाले का ते मी बोललो तिथे प्रस्ताव आणला आता मला वाटतं की परवापासूनच आम्ही अर्ज मागू लागलो आदिवासी आणि मागासवर्गीय आणि ओबीसी साठी जसे मुलं दोनशे कॉलेजेस मध्ये जातात पीजी करायला त्याला चाळीस लाख रुपये खर्च होतो हे भारत सरकारने मंजूर केला वर्षी पहिल्यांदा मुस्लिम समाजाची मुलं ही विदेशच्या ज्या जगाभरामधल्या दोनशे कॉलेजेस आहेत त्याच्यामध्ये त्यांना ऍडमिशन ये सर्वो मैं बोलो मार्टी था था का भी जीआर नहीं निकला अभी तक मार्टी का भी जीआर आने वाले दो कैबिनेट के अंदर हो जाएगा एक ही में पूरे कर लेंगे तो बोलेंगे फिर एक ही ने मतदान के लिए लपलेाला नहीं है दोन पांच टक्के सोले हमारे तो बाकी सर्व एक लाइन मध्य जुड़ने दे कभी इशारा दे दिए काँग्रेस ही लाईन जे मी बोलू लागलो ओबीसी भाऊ आहे ओबीसी बांधव छोटा भाऊ आहे आणि त्याच्या आजूबाजूची लाईन सर्व जोडली तर एकनाथ शिंदे साहेब याच्यावर उपाय काढणार रामबाण औषध काढणार मी तुम्हाला कॅरेंटीने सांगतो का याच अधिवेशन मध्ये याचा काय राहील ते त्याच्या मुखातून विधानसभेमध्ये घोषणा करतील अशी माझी अपेक्षा आहे आणि मुसलमान समाजाला जे काही उच्च न्यायालयाने रिझर्वेशनाचा शिक्क मोर्ताब केलेला आहे तो निश्चित हा सरकार त्याच्याबद्दल विचार विनियम करू लागला एक आता असं फाडून दाखवू का पहिलेच बोललो शिंदे साहेबाच्याच मी शिवसेना मध्ये सत्तार आणि शिवसेना सर्व पत्रकार बांधव हे कधी समीकरण पाहिले होते काँग्रेस राहू साहेब पाहिले होते का पण घडलं आहे चर्चा काँग्रेसची आहे चर्चा काँग्रेसची आहे काँग्रेसची हवा मी तुम्हाला सांगतो आज जी हवा चालू होती दादा आज जी हवा आहे फक्त एकनाथ शिंदे साहेबाची आहे आणि एकनाथ शिंदे साहेबाच्या सोबत जोडीला कर्तव्यदक्ष उपमुख्यमंत्री आदरणीय देवेंद्रजी आहे इकडे अजित पवार आहे हे काळ्या दगडावरची पांढरी रेष मला आज दिसतं उद्या काय येईल ते बोलता येणार नाही पण आम्ही पुन्हा येऊ शकते हो हे हो। दानवे लढतील का तुमच्या विरोधात दा। रावसाहेब कोणीही रावसाहेब दानवे एक मिनिट मला कोणी व्यक्तीचं नाव घ्यायचं नाही मी पैलवान आहे अरे ऐका ना बाबा अरे मी पैलवान आहे कोणाशी तर दोन दोन हात करायचे आणि त्या करायला बोला सत्ता है उधर सत्ता है धन्यवाद नाउ एंड प्रेस द बेल icon नेवर मिस एन अपडेट